हाँ, नमस्कार सर। नमस्कार सर। क्या नाम है सर आपका? सर मंगल सिंह है। आप कहाँ से हैं वैसे? भरतपुर से। भरतपुर से। चलो, तो अभी आप कौन सा प्रोडक्ट यूज किया वैसे अभी आपने? सर मैंने काफ़ी प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, बेरी का जूस भी किया है। ठीक है, तो आपने बेरी का जो जो जूस पिया है उससे रिजल्ट क्या मिले आपको, ये बताइए। सर 100 में से 99% रिजल्ट मिले अभी तो। थोड़ा सा डिटेल में बताएंगे क्या रिजल्ट मिला मतलब? सर सबसे बेस्ट तो जिस चीज़ के लिए हमने ये लिया था उसमें फ़ायदा है। जी। हमने लिया था दिमाग की, जैसे कि अपन को बुखार आता है जी। और बुखार आने के अनुसार जब माइंड पे ज़्यादा फील होता है तो दौड़ा की कब वो आती है। जी। तो उस वजह से ये मैं काफ़ी डॉक्टरों को दिखा चुका, जी। कोई रिजल्ट नहीं मिला। जी। पर जिस दिन से मैंने इसको बेरी जूस को स्टार्ट किया उस हिसाब से मैंने अभी इसका आधी बोतल पी हुई है जी। और ज़्यादा नहीं हुए, मेरे को करीब 15 से 20 दिन हुए हैं, जी। लेकिन आज तक उस ना तो बुखार आया, जी। ना दौड़ा आया जी। और ना ही जुकाम खांसी हुआ। इससे मेरे को ये सबसे बेस्ट फ़ायदा मिला। बहुत बढ़िया। तो थोड़ा सा दिखाना चाहेंगे कौन सा प्रोडक्ट है, किस कंपनी का है, मतलब कौन सा प्रोडक्ट है, थोड़ा सा दिखाना चाहेंगे? तो ये है बिजनेस फॉरएवर कंपनी का बेरी शक्ति जूस, जिससे जिससे कि सर बता रहे हैं कि इनको ये सारी फ़ायदे मिले हैं किन किन बीमारियों में। बाकी कुछ और फ़ायदा मिले हो तो आप बता सकते हैं। सर मेरे को कॉलगेट भी लिया था इसका। अच्छा, पेस्ट भी लिया था आपने? पेस्ट भी लिया था जी। उससे मेरे को, मेरे दाढ़ में दर्द था जी। वो भी बंद हो गया और ब्लड ब्लड भी आता था वो भी बंद हो गया। जी। इससे बेस्ट मेरे को पेस्ट मिलेगा भी नहीं। चलो, बहुत बढ़िया। तो जैसा कि सर ने बताया, बिजनेस फॉरएवर कंपनी के जो प्रोडक्ट इन्होंने यूज किए और इनको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले। तो मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग भी बिजनेस फॉरएवर के कंपनी के प्रोडक्ट खरीदें और सर की तरह फ़ायदा लें। थैंक यू, धन्यवाद। ठीक है सर, नमस्कार। नमस्कार।